दोस्तों बंदा यूट्यूब वीडियो देख रहा होता है जिसमें दिखाता है कि संतरे के ऊपर नींबू डाल के बर्फ रगड़ने के बाद जैसे ही बर्फ को खाता है तो मुंह से तुरंत धुआं निकलने लग जाता है। लेकिन इस बंदे को वीडियो पे जरा भी यकीन नहीं होता। वीडियो रियल या फेक जानने के लिए संतरा और नींबू को मार्केट से परचेस कर लेता है। दोस्तों अब देखना यह है कि क्या संतरे के ऊपर नींबू डालने के बाद बर्फ रगड़ के जैसे ही वो खाएगा क्या मुंह से धुआं निकलेगा या नहीं। इसको जानने से पहले आगे लिए सभी लाइक सब्सक्राइब करते हैं। तो आज देख लेता हूँ कितने बंदे अपने पापा से प्यार करते हैं। जो अपने पापा से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये कोई कसम नहीं है, कमेंट में आई लव यू पापा लिखना जल्दी से। दोस्तों संतरे के ऊपर बर्फ को रगड़ के जैसे ही खाता मुंह में से तुरंत धुआं निकलता। गजब का ट्रिक है ये।